ये हम देखिए तो लगा वो ही वो वाला है वो जब बात आए तो मेरा समझा कि आए हम 2-4 महीने 6 महीने पैसा ले देता हूं मैं आगे पैसे लगे हमें ज्यादा लगा पैसे लगा 40 देंगे अब 30 देगा पैसे चलो 30 रुपए पैसे दे देखिए हम बता ले तो पाले तो हमें रुपया तो छोड़ दियो रुपया तो हमें बताना नहीं हम जगह पे 50 हां अरे जगह हम पूरा लगा लेंगे इतने पैसे बता देंगे मैं हम पूरा लगा लेंगे मैं माल जाना है हम पूरा हां माल जाना हां तो बस ना हां जो हमारी बात है ठीक है